बंधुगण आज मु आपणक सहित एक चमत्कारी होममेड कफ सिरप शेयर करी। यह एक संपूर्ण नूतन घरे उपचार अटे। गोटे दिन में केवल 3 थर यार सेवन करंतु, देखिए आपणकर भयंकर भयंकर थंडाकाश एवं कफ भली समस्या संपूर्ण ठीक हो जिवो। आज रिमेडी को बनाइबा पई जो सब सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा आपणकर किचन रु बहुत सहजरे मिल जिवो। पिलाठू नहीं बुढ़ा पर्यंत समस्ते यार सेवन करें। केवल आपको यह केउं समय रे एवं केते क्वांटिटी रे नेबाकु हेबा यह जानिबा आवश्यक। सेतिपई वीडियो को शेष पर्यंत निहाती देखंतु। एबे शीत बढ़ी जाइछि एवं आपणकर घरे घरे छोट बड़ समस्त को थंडाकाश एवं कफ ज्वर भली समस्या समस्त को भोगिबाकु पड़ुअछि। सेतिपई आज रे वीडियोटी आपणक पई बहुत अधिक इनफॉर्मेटिव अटे। प्रथमे आपनको आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे गोलमरीच। आपनको एथिपाई 8 ରୁ 10 टी गोलमरीचर आवश्यकता पड़िबो। गोलमरीच गुंडर प्रयोग न करी आपण एमिति गोटा गोलमरीच को गुंड करंतु। भल भाबरे बाटी यार फाइन पाउडर प्रस्तुत करंतु। एबे एथिपाई आपनको द्वितीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे लवंग। एथिपाई आपण केवल 4टी लवंग नियंतु। हेले मन रखंतु फूल थिबा वाला लवंग आपण एथिपाई नियंतु। बिना फूल वाला लवंग आपण एथिरे प्रयोग करंतु नाही। गोलमरीच भली लवंग आपणकर थंडाकाश पाई बहुत अधिक लाभदायक होइथाय। जेते भी भयंकर कफ बसी थाउ यह ताहाकु काटी थाए। 2टी जाक सामग्री को आपण भल भाबरे बाटी दियंतु। एथिपाई आपणकु तृतीय सामग्रीर आवश्यकता पड़िबो ताहा अटे दालचीनी। एमिति को छोट खंड दालचीनी आपण एथिपाई नियंतु, कारण एही सब मसला आम शरीर पाई गरम होइथाय। एही सब सामग्री को बाटी फाइन गुंड प्रस्तुत करंतु। एहाकु दरचेचा बाटिबे नाही, कारण आमे एहाकु छोट पिलामानको मध्य देबा। जदि एहा गोटा रहिबो सेमाने एहा खाइबाकु पसंद करिबे नाही। कोनोसी भी होम रेमेडी को बनाइबा पाई आपण ग्राइंडर प्रयोग करंतु नाही, नहेले एही जिनिस गुडीकर मेडिसिनल प्रॉपर्टीज शेष होई जाय। देखंतु मु एहाकु भल भाबरे गुंड करिदेली। एबे आपण के एथिपाई 2 इंच लंबार गोटे छोट खंड अदार आवश्यकता पड़िबो। एबे आमको एथिरु रस बाहर करबाकु हेबो। आपण एहाकु ग्रेटर सहायता रे एहिपरि ग्रेट करी यार रस बाहर करि परिबे, किंतु आपण एहाकु ग्राइंडिंग करी मध्य यार रस बाहर करि परिबे। देखंतु मु एहाकु ग्रेट करि देली। एबे आपण एक छांकणी सहायता रे एथिरु रस बाहर करि दियंतु। देखंतु आमको अदा रस मिली गला। अदा रस आपणकर थंडाकाश एवं कफ भली समस्या पाई रामबाण होइथाय। केवल अदा रस रे जदि आपण महू मिसई सेवन करिवे तेबे आपणकु थंडाकाश पाई कोनोसी औषध खाइबार आवश्यकता नाही। बंचिथिबा अदाकु आपण फिंगंतु नाही। आपण एहाकु चाहारे पकई प्रयोग करि परिबे। 1 चमच पाखापाखि अदा रस आमको मिली गला। एबे आपण एही अदा रस रे आगरु गुंड करि रखिथिबा समस्त सामग्री को पकई देबा। एबे आपण एथिरे 1/4 टीस्पून हळदी गुंड पकांतु। जेमिति कि आपण जानिछंती हळदी रु एंटीबायोटिक एवं एंटीसेप्टिक गुण मिली थाय, जहा आपणकर गळा रे बसिथिबा कफ को काढिबा पई जबरदस्त होई थाय। एबे आपण एथिरे महू मिसांतु। 4 चमच महू आपण एथिरे मिसांतु। एबे आपण एहाकु भल भाबरे मिक्स करि दियंतु। एबे हमर होममेड कफ सिरप बनी प्रस्तुत। एबे जानि नियंतु आपण एहार सेवन किपरि करिवे। एहाकु आपण बनै रखंतु नाही। जेतेबेले भी आपनको थंडाकाश बा कफ भली समस्या होउछि सही समय आपण एहाकु बनांतु एवं सेवन करंतु। 17 ରୁ 18 वर्ष उपर लोक माने 1 चमच एहार सेवन करंतु। दिन को 2 ରୁ 3 थर आपण एहार सेवन करंतु। 4 वर्ष उपर पिला मानंकु आपण एहार आधा चमच पियांतु। दिन को 3 ରୁ 4 थर 4 वर्ष उपर पिला मानंकु आपण एहा देई परिबे। 4 वर्ष कम छोट छोट पिला मानंकु आपण एहा बनै अल्प मात्रा रे दियंतु। पाखापाखि 1/4 टीस्पून चटई दियंतु। हेले ध्यान रखंतु 1 वर्ष कम शिशु मानंकु आपण एहा दियंतु नाही। जेतेबेले भी काश हिउछि आपण सही समय रे एहार सेवन करंतु। एहाको आपण सेवन करि देखंतु, देखिबे छोट बड़ समस्तकर भयंकर भयंकर थंडाकाश एवं कफ भली समस्या ठीक होई जिवो। तेबे आपनको ये वीडियोटी किपरि लागिला आमको निश्चय कमेंट करि जणांतु एवं वीडियो को गोटे लाइक करंतु। धन्यवाद।